मुनि गण मिलन विशेष बने सबहि भांति हित मोर तहि मह पितु आयस बहुरे सम्मत जननी तू। लखन श्री रामचंद्र की जय। वन में विशेष रूप से मुनियों का मिलाप होगा, जिसमें मेरी सभी प्रकार से कल्याण होगा, जिसमें भी फिर पिताजी की आज्ञा और हे जननी तुम्हारी सम्मति है। भरत प्राण प्रिय प्रावहि राजू विधि सब विधि मोहि सन मुख आजू जो न जाऊं बने सहु काजा प्रथम गनय मोहि मूढ़ समाजा। और प्राण प्रिय भरत राज्य पावेंगे। आज विधाता सब प्रकार से मुझे सन्मुख है। यदि ऐसे काम के लिए भी मैं वन को ना जाऊं तो मूर्खों के समाज में सबसे पहले मेरी गिनती करनी चाहिए। से वहीं अरणु कलप तरु त्यागी परिहरि अमृत लेहि विषु मांगी त्यों न पाए अस समौ चुकाहि देख विचार मातु मनु माही। जो कल्प वृक्ष को छोड़कर रेण की सेवा करते हैं और अमृत त्याग कर विष मांग लेते हैं, हे माता तुम मन में विचार कर देखो, वे महामूर्ख भी ऐसा मौका पाकर कभी ना चूकेंगे। अम्बे के दुख मोहि बिसेखी निपट बिकल नर नायक देखी थोरहु बात पितहि दुख भारी होति प्रतीत न मोहि महतारी। हे माता मुझे एक ही दुख विशेष रूप से हो रहा है, वह महाराज को अत्यंत व्याकुल देखकर। इस थोड़ी सी बात के लिए ही पिताजी को इतना भारी दुख हो। हे माता मुझे इस बात पर विश्वास नहीं होता। राव धीर गुण उदधि अगाधु भा मोहिते कछु बढ़े अपराधु जाते मोहि न कहत कछु राउ मोर शपथ तो ही कहो सत्य भाऊ। क्योंकि महाराज तो बड़े ही धीर और गुणों के अथाह समुद्र हैं। अवश्य ही मुझसे कोई बड़ा अपराध हो गया है, जिसके कारण महाराज मुझसे कुछ कह नहीं रहे हैं। तुम्हें मेरी सौगंध है माता, तुम सच सच कहो। सहज सरल रघुवीर बचन कुमति कुटिल कर जान चले जोक जल वक्र गति जदपि सलिलो समान। लखन श्री रामचंद्र की जय। रघुकुल में श्रेष्ठ श्री रामचंद्र जी के स्वभाव से ही सीधे वचनों को दुर्बुद्धि कह कई टेढ़ा ही करके जान रही है। जैसे यद्यपि जल समान ही होता है, परंतु जोंक उसमें टेढ़ी चाल से ही चलती है। रहसी रानी राम रुख पाई बोली कपट स्नेह जनाई शपथ तुम्हारे भरत के आना हेतु न दूसर मैं कछु जाना। रानी के कई श्री रामचंद्र जी का रुख पाकर हर्षित हो गई और कपटपूर्ण स्नेह दिखाकर बोली, तुम्हारी शपथ और भरत की सौगंध है, मुझे राजा के दुख का दूसरा कुछ भी कारण नहीं पता। तुम्हें अपराध जोग नहीं ताता जननी जनक बंधु सुख दाता राम सत्य सब जो कछु कहे हो तुम पितु मातु बचन रत आहे हो। हे तात तुम अपराध के योग्य नहीं हो, तुम तो माता पिता और भाइयों को सुख देने वाले हो। हे राम तुम जो कुछ कह रहे हो सब सत्य है, तुम पिता माता के वचनों में तत्पर हो। पिता ही बुझाए कहो बलि सोई चौथे पन जही अजसु न होई तुम सम सुअन सुकृत जही दीन उचित न तासु निरादर कीन।
मैं तुम्हारी बलहारी जाती हूँ, तुम पिता को समझा कर वही बात कहो, जिससे चौथेपन में इनका अपयश न हो। जिस पुण्य ने इनको तुम जैसे पुत्र दिए हैं, उसका निरादर करना उचित नहीं है। लागहि को मुख बचन शुभ कैसे, मगह गयाद के तीरथ जैसे। राम ही मातु बचन सब भाए, जिम सुर सरिगत सलल सुहाए। कैकेयी के बुरे मुख में ये शुभ वचन कैसे लगते हैं, जैसे मगध देश में गया आदिक तीर्थ। श्री रामचंद्र जी को माता कैकेयी के यह सब वचन ऐसे अच्छे लगे, जैसे गंगा जी में जाकर जल शुभ सुंदर हो जाते हैं। गई मूर्छा रामहि, गई मूर्छा रामहि सुमरे, नप फिर करवट लीन। सचिव राम आगमन कहे, विनय समय सम दीन। लखन श्री रामचंद्र की जय।